करेंगे Redmi Note 8 Pro। आज कुछ तूफानी अनबॉक्स करेंगे। ये डब्बा अभी आ गया है और ये आ गया है फोन और ये है Redmi Note 8 Pro का डब्बा और सामने कुछ ऐसा दिखता है Note 8 Pro 64 मेगापिक्सल क्वाड कैमरा और यहाँ पे ऊपर लिखा है नंबर 1 इंडिया नंबर 1 ब्रांड 6GB रैम 128 वेरिएंट है और इसके पीछे 64 मेगापिक्सल कैमरा है और यहाँ पे प्रोसेसर हाई परफॉर्मेंस हीलो G90 और 20 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा है 4500 mAh बैटरी है और साइड में है Redmi Note 8 Pro और यहाँ पर ये Alexa बिल्ट इन है तो ये कुछ नई बात है Redmi के फ़ोन्स में और इधर भी ऐसी है Redmi Note 8 Pro Alexa बिल्ट। तो अभी फ़ोन को अनबॉक्स करते हैं और अभी फ़ोन को खोलते हैं और सामने कुछ ऐसा है। ये इसके अंदर कवर होगा, ये पिन सिम निकालने की और ये कुछ यूज़र मैनुअल रखी है MI की, इसके साइड में रख देते हैं और ये ब्लैक ऑर्डर करे Redmi का Note 8 Pro तो और ये है बैक कवर, कुछ ज़्यादा हैवी नहीं है बोल तो नॉर्मल लेवल तो आप बाद में चेंज कर ले सकते और ये सब अभी साइड में रखते हैं और यहाँ पे है फ़ोन। ओ फ़ोन तो एकदम माशाल्लाह दिख रहा है, क्या बोले अब, ब्लैक में और ये सब और ये फ़ोन चालू हो रहा है। ब्लैक शैडो ब्लैक एकदम ज़बरदस्त दिख रहा है, आप देख सकते हैं और कुछ लाइन दिख रही है आपको, आप देख सकते हैं और इसका कैमरा है 64 मेगापिक्सल प्लस 8 मेगापिक्सल प्लस 2 मेगापिक्सल प्लस 2। और अभी बॉक्स के अंदर क्या है देखते हैं और बॉक्स के अंदर है 18 वाट चार्जर, 18 वाट चार्जर है, USB टाइप सी पोर्ट है, आप देख सकते हैं टाइप सी पोर्ट है और अभी हम फ़ोन को बूट करते हैं और आपको थोड़ी देर में मिलते हैं। और दोस्तों हमारा फ़ोन हो गया है बूट और अभी हम जाते हैं सेटिंग में और इसका अपडेट वगैरह क्या है चेक कर लेते हैं और ये माई डिवाइस में गए तो अभी ये चल रहा है। तो अपन अब कैमरा चेक करेंगे और इसमें कैमरे के अंदर तो बहुत सारे मोड्स है, 64 मेगापिक्सल पोर्ट्रेट, नाइट शॉट, पैनोरामा, प्रो मोड और इधर वीडियो है, इसमें स्लो मोशन भी है और बहुत सारी चीज़ें है। अभी आप देख लीजिए, मैं स्क्रीन पे बता रहा हूँ फोटोज़ और वीडियोस। अभी हम फ़ोन के लेफ़्ट साइड में देखेंगे तो एक सिम कार्ड स्लॉट है और मेमोरी कार्ड स्लॉट है और राइट साइड में देखेंगे तो पावर लॉक अनलॉक बटन है और उसके ठीक ऊपर है वॉल्यूम लॉकर और हमारा नीचे देखेंगे तो हमारा है 3.5mm जैक। जैसा कि आप देख सकते हैं 3.5mm जैक Redmi Note 8 Pro के अंदर तो है, Note 9 Note 10 का क्या मालूम। और आप ऊपर देख सकते हैं .5mm जैक और टाइप सी पोर्ट और स्पीकर और ऊपर है IR ब्लास्टर और पीछे की तरफ आप जैसा देख सकते हैं क्वाड कैमरा है 64 मेगापिक्सल प्राइमरी कैमरा और 8 मेगापिक्सल
अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल माइक्रो और 2 मेगापिक्सल डेप्थ सेंसिंग और रेडमी के IR ब्लास्टर है और अब ये और डिस्प्ले है अपना 6.5 इंच का एकदम बड़ा डिस्प्ले और 20 मेगापिक्सल और ये है वाटर ड्रॉप नॉच और ये वाटर ड्रॉप के नॉच के अंदर ही 20 मेगापिक्सल कैमरा भी है और इसके अंदर नोटिफिकेशन लाइट भी है। सेटिंग्स में जाएंगे अंदर और यहाँ पर MIUI 10 है और Android 9 है और इसके अंदर जो पावर है प्रोसेसर की उसकी आप सोच भी नहीं सकते क्योंकि उसका प्रोसेसर उसके अंदर हीलियो का G90T प्रोसेसर है। गेमिंग फ़ोन है ये और गेमिंग फ़ोन के लिए है वो और प्रोसेसर तो एकदम ज़बरदस्त है। PUBG एकदम ज़बरदस्त चलता है। मैंने अभी आपको खेला तो नहीं है लेकिन आपको आगे बता दूंगा खेल के। तो ये था Redmi Note 8 Pro का अनबॉक्सिंग और अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करें तो कर दो।